रुकमणी जी, आपका कॉल बज रहा है, प्लीज आप जल्दी कॉल रिसीव कर लिए। रुकमणी जी, जहाँ पे होंगे आप जल्दी समय निकाल कर और बात कर लीजिए। क्यों नहीं बात कर रहे रुकमणी जी? आपका कॉल का घंटी बहुत देर से बज रहा है। प्लीज आप जल्दी समय निकालिए और बात कर लीजिए। आपका मौसी बहुत दिन से आपको कॉल कर रहे हैं, प्लीज आप मौसी का कॉल रिसीव कर लीजिए। रुकमणी जी, जहाँ पे होंगे आप जल्दी समय निकालें और मौसी का कॉल रिसीव